न्यू कराची जा रहे थे और रास्ते में हमारी बाइक पंचर हो गई है, तो पंचर लगवा के अल्लाह तो सारी सेट कोट पहन रहे हैं, सर्दी है। लिया पसंद आया? आ रहे अभी चेक कर रहे पसंद आ रहा है। कासू को दिखाए, कासू चेक करें। जबरदस्त। देखो पसंद आया? दीदी आया अभी, अच्छा है, देख रहे हैं। हाँ कारी साहब कितने का है भाई ये? हाँ, चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं। हाँ सही है, सही है। और देखते को और देखेंगे वो नहीं देखेंगे सही है, सही है इसका यार। दास की बात नहीं है। सही है। वो आते पौधे से पंजा छोड़ दो। रणीव साहब यार कहाँ चलेगा यार, इधर आओ यार। क्या बोल रहा है गाड़ी सर? कसम 400 था। अभी हमने डॉक्टर से दवाई ली है और उसके बाद अभी हम वापस जाएंगे घर। दवाई दी है आधी गोली भिजवा दी। उसके बाद हम वापस जा रहे हैं, घर जा रहे हैं। बड़ा बड़ा आज हम भाई के पास